घटिया निर्माण को देखकर आग बबूला हुए मंत्री, कहा नौकरी खा जाएंगे। दरअसल प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री हर्ष यादव का पारा इस कदर चढ़ गया कि उन्होंने निर्माण स्थल पर उपस्थित ठेकेदार को जमकर लताड़ लगाई और दूरभाष पर विभागीय अधिकारी को फटकारते हुए ठेकेदार पर कार्रवाई न होने से नौकरी खा जाने की बात कही। पूरा मामला प्रधानमंत्री सड़क के पुल मरम्मत में हो रही लीबापोती को लेकर था। दरअसल भ्रमण के दौरान केसली विकासखंड के ग्राम सहजपुर पहुंचे कैबिनेट मंत्री हर्ष यादव ने प्रधानमंत्री सड़क योजना की ग्राम सहजपुर से तेंदू डाबर सड़क मरम्मत कार्य का निरीक्षण किया। सड़क पर सहजपुर के समीप चल रहे 35 लाख की लागत के पुल मरम्मत में पुल की अम्बेटमेंट बाल में नाले की काली मिट्टी भरी जा रही थी, जिसमें मुरुम भरकर न तो नियमानुसार बाटरिंग की जा रही थी, न ही कॉम्पेक्शन व्यवस्था की गई थी। और तो और स्थल पर विभागीय यंत्री सहित अमला नदारत रहा, लिहाजा मंत्री यादव आग बबूला हो गए। इस संबंध में उन्होंने जब मौके पर उपस्थित पेटी ठेकेदार से पूछताछ की तो उसने गुमराह करने का प्रयास किया, जिससे नाराज मंत्री ने उसे जमकर लताड़ लगाई और पूछा कि निर्माण का एस्टीमेट एवं ड्राइंग कहाँ है, तुम्हें किसने ठेकेदार बना दिया। बाद में दूरभाष पर विभाग के जिम्मेदार अधिकारी को आड़े हाथों लेते हुए मंत्री यादव ने ठेकेदार पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया और स्पष्ट शब्दों में कहा कि यदि इस घटिया निर्माण का पेमेंट किया गया तो तुम्हारी नौकरी खा जाऊंगा।